Which I was prepared to speak today was the utmost need. AI is there, 2030 jobs are there, 2040, 2050, sustainable development goals. But everything comes down to what we are actually producing in our factories that are called schools. So my topic is what I saw beautifully, and it was a beautiful presentation by that tiny island nation. My topic is citizenship education. Citizenship, my dear fellows, is a very, very important point if ever any nation has to make a real progress. I'm talking about civic sense of the citizens. We may be number one producers of doctors. We are sending doctors to the United States. We're sending engineers to Microsoft and Google. But actually speaking, if we talk about our civic sense, where do we stand? Aap Amritsar mein hain. Like ma'am said today, the traffic is at its worst. With a population of 20 lakh or so, 20, 25 lakh, Amritsar. Amritsar cannot hold the traffic for one single day. And come Diwali, after 1 week, and you will see great grand sea of mankind rushing towards Amritsar. And though everything will be managed, but are we supposed to manage everything? Hum sirf bandobast karte rahe. And that is because lack of this citizenship education, lack of government efforts, lack of civilians' effort. Hamare desh mein jab discipline ki baat uthti hai, एक ही नाम आता है, आर्मी. डिसिप्लिन आर्मी. क्यों? आर द कॉन्ट्रैक्टर्स ऑफ कैरिंग आउट डिसिप्लिन थ्रू आउट द कंट्री? एंड व्हाट अबाउट द सिविलियंस? जहां मन करेगा मैं थूक दूंगा, जहां मन करेगा मैं खड़ा होकर पेशाब करूंगा, जहां मन करेगा मैं पेड़ काटूंगा, सड़कों पे जहां मन करेगा मैं ट्रक कार साइकिल खड़ा कर दूंगा, जहां मेरा मन करेगा मैं सड़क क्रॉस करूंगा, मेरे हाथ से पूरी दुनिया रुक जाएगी. मैंने यूं हाथ कर रहे हैं और मैंने सड़क क्रॉस कर देनी. मैं बहुत सारे स्कूल्स विजिट करता हूं एज अ ट्रेनर, एंड प्रिंसिपल्स ऑफन से बच्चे बेंच तोड़ देते हैं, बच्चे वॉशरूम की दीवारों पे कुछ लिख देते हैं. हमसे अपने स्कूल के बच्चे, वो हमारे कहने से बाहर हो चुके हैं. ये सारी सिविक सेंस की प्रॉब्लम्स. अब देखिए, we all are educators and we know the basic aim, basic purpose of education is not to produce doctors, engineers and AI specialists. That is a byproduct. According to me, that is a byproduct. Basic aim, basic purpose of imparting education, or what I say, I often speak this. The basic purpose of education is to know one's own life's purpose. जब तक हम अपनी जिंदगी के पर्पज को नहीं समझते, हमारी सारी एजुकेशन बेबुनियाद. आज इस प्रिंसिपल्स कॉन्फ्रेंस में हमें यह देखना है, हमें सीबीएसई को भी फॉलो करना है, करिकुलम को भी, बट हमारी अपनी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि हम किस तरह के एजुकेटर हैं, हमने किस तरह के सिटीजन प्रोड्यूस करते हैं. मैं उस छोटे से नेशन का एग्जाम्पल आपको दूंगा. मैं करीबन 8 दिन वहां रहा. आज तक वहां की हर चीज मेरे माइंड में बिल्कुल फ्रेश. और मुझे 8वें दिन यूं लगा कि मैं किसी फिल्म के सेट पे घूम रहा हूं. मैंने सारा नेशन विजिट किया. एक सिटी का नेशन है वो. एक्चुअली इट इज अ वन सिटी एंड अ नेशन इटसेल्फ विद अराउंड 70 लाख. थोड़ी नहीं होती. और हमारे बहुत सारे शहर हैं 70 से कम वाले भी, लेकिन उनके हाल देखिए आप. और वो है जस्ट बिकॉज ऑफ देयर सिविक सेंस, बिकॉज वी डोंट हैव this kind of education. Education is the root solution of every problem if it is imparted the right way. 8 ke 8 din, and the importance of human life, you will wonder. Aap yahan travel karne nikliye, aapko koi signboard nahi milega ki aage kya milne wala hai. Jahan rasta band hai wahan se laut ke aayenge aap, yahan rasta band hai. Nobody is going to tell you ki rasta band hai. Aur humne wahan एक बिल्डिंग की 58th फ्लोर पे जाना था, जहां से पूरा सिटी दिखाई देता है. वो उसके बहुत भारी पैसे चार्ज करते हैं वो बिल्डिंग दिखाने के लिए.
और उस दिन बारिश थी। जब हमारी टर्न आई, एक बार में वो 100 लोगों को ऊपर भेजते, जब हमारी टर्न आई तो साइन बोर्ड आ गया कि 4 किलोमीटर दूर बिजली चमकी है, आप ऊपर नहीं जाएंगे, देयर इज अ रिस्क टू ह्यूमन लाइफ। और हमने तालियां बजाई। यू नो द वैल्यू ऑफ ह्यूमन लाइफ इन इंडिया, कहीं से भी कोई ट्रक आएगा और आप है से था हो जाएंगे। पहाड़ी एरिया में जा रहे हैं, पहाड़ गिर रहे हैं, कोई वार्निंग साइन नहीं है आपके लिए, यहां पे आप कुचले जाएंगे, आपकी लाश का भी पता नहीं चलेगा आपके घर वालों को 2 महीने। और वो टाइनी नेशन इस हद तक इंप्रूव हो चुका है कि वो छत पे नहीं चढ़ने देते। इन एवरी स्कूल देयर इज अ साइन बोर्ड, व्हेनेवर वी फ्लैश येलो लाइट गो इनसाइड द रूम्स। ह्यूमन लाइफ प्रेशियस, सो प्रेशियस ह्यूमन लाइफ। And when we inquired about the root cause of each and every kind of civic discipline over there, we came to know about one particular aspect of their primary education from class 1 to class 6, and that was citizenship education. I made a deep study on this citizenship education, and I have planned, I'm planning the curriculum to start in all my schools from class 1 to 3 in this session, from maybe from the next month. Wonderful initiatives. I do not know what the result will be, because for me education is like karman neva adhikar aste ma phaleshu kadachit. I don't know what will be the result, but then it is my duty, utmost duty being an educationist, to impart any quality thing which I come across, which I know about. So citizenship education tells you basically what are your duties towards your nation. Hamare Hindustaniyon ki tarah nahi ki desh hame kya dega. दो एस्पेक्ट है, हम देश को क्या देंगे और देश हमें क्या देगा। हमारे देश में जो कल्चर है वो देश से मांगने की है, देने की बात सिर्फ आर्मी करती है। सिविल जो लाइफ है वो सिर्फ एक ही चीज कहते हैं कि देश हमें क्या दे रहा है। और हमारे सिलेबस में सी द पर्पज ऑफ एंटायर करिकुलम, मैं बड़ा हैरान होता हूं, 70 साल हो गए, द पर्पज ऑफ फ्रेमिंग एंटायर करिकुलम शुड बी द इनकल्केशन ऑफ स्पिरिट ऑफ नेशनलिज्म, देश प्यार की भावना जगाने वाला पाठ्यक्रम होना चाहिए। और मैंने सारा पाठ्यक्रम देखा है क्लास 1 से क्लास 12 का, मुझे 2-4 चीजों को छोड़ दें तो देशभक्ति की भावना वाला कोई पाठ्यक्रम कहीं नजर नहीं आता। एनवायरमेंटल साइंस के नाम पे हम 4-6 स्टेट्स के फूड, 4-6 स्टेट के कपड़े, 4-6 स्टेट के त्योहार दिखा देते हैं क्लास 2-3 में, और उसके बाद क्लास 12 तक कुछ नहीं पता चलता। हमारे देश की 80% आबादी को नहीं पता नॉर्थ ईस्ट में कितने स्टेट्स हैं, क्या उनकी कल्चर है, क्या उनका कंट्रीब्यूशन है। इस तरह से हमने जुदा कर रखा है उस नॉर्थ ईस्ट को हमारे अपने कंट्री से। सो व्हाट आई फील, द सिटीजनशिप एजुकेशन इज द अटमोस्ट नीड ऑफ द आवर। जब विनोदिता मैम शी टॉक टू मी, तो शी सेड कि वी आर लुकिंग फॉर सम वेरी यू नो इनोवेटिव एंड नोन हर्ड टॉपिक्स, सो आई रिक्वेस्टेड कि काइंडली गिव मी दिस चांस टू स्पीक ऑन दिस, बिकॉज दिस इज माई रीसेंट स्टडी। I wanted to share it with all of you. और अगर सर जो काफी देर से मुझे देख रहे हैं, अगला मौका देंगे तो थोड़ा सा और बताना चाहूंगा, तब तक you can start with the next. Like to learn to hear from you, sir. I'm taking interest in that. Yeah. Or should I see there only? No. So very interesting, sir. You can pass on the question to the next. इस तरह से हमने जुदा कर रखा है उस नॉर्थ ईस्ट को हमारे अपने कंट्री से। So what I feel, the citizenship education is the utmost need of the hour. जब विनोदिता मैम शी टॉक टू मी, तो शी सेड कि वी आर लुकिंग फॉर सम वेरी यू नो इनोवेटिव एंड नोन हर्ड टॉपिक्स, सो आई रिक्वेस्टेड कि काइंडली गिव मी दिस चांस टू स्पीक ऑन दिस, बिकॉज दिस इज माई रीसेंट स्टडी। आई वॉन्टेड टू शेयर इट विद ऑल ऑफ यू। और अगर सर जो काफी देर से मुझे देख रहे हैं, अगला मौका देंगे तो थोड़ा सा और बताना चाहूंगा, तब तक यू कैन स्टार्ट विद द नेक्स्ट। लाइक टू लर्न टू हियर फ्रॉम यू, सर। आई एम टेकिंग इंटरेस्ट इन दैट। या और शुड आई सी देयर ओनली? नो, सो वेरी इंटरेस्टिंग, सर। यू कैन पास ऑन द क्वेश्चन टू द नेक्स्ट। नो, नॉट एट ऑल, कम बैक टू मी। नो, वी आर एंजॉयिंग व्हाटएवर यू आर सेइंग, एंड वी आर रियली, एंड इज दैट एवरी पेरेंट कम्स टू द स्कूल, आस्क अबाउट व्हाट द फैसिलिटीज आर देयर इन योर स्कूल, बट दे डोंट टेल व्हाट टाइप ऑफ यू नो cultural or what type of basic values you are giving in your school. Nobody asks what are the basic value you are giving, and right, sir, 100%, because as a parent, when we are not doing it, how the children will do it? So that has to be taken into some level where the parents should also be got aware of it. When we are having, sir, PTMs, I think
a type of suggestion. In PTMs, we should call the parents another session. Likewise, ke that aap bachchon ko ye cheeze to sikhaiye pehle. Hum 26 January aur 15 August ke baad deshbhakti sari khatam ho jati hai. Wahi jahan pe bhi, because I am from UP, to UP, Bihar, sab states pe to bas khaya aur thook diya. Everywhere is spitting, and then afterwards you are cursing the government and everything. Again, हमको लेना आता है, हमें देना कुछ भी नहीं आता. What you sir? एक छोटा सा एग्जांपल मैं और देना चाहूंगा वहां जो मैंने देखा. इट्स अ टाइनी नेशन, स्मॉल नेशन, वाटर वाटर एवरीवेयर, नॉट अ सिंगल ड्रॉप टू ड्रिंक, एंड दिस इज रियलिटी देयर. इन स्पाइट ऑफ दिस पर्टिकुलर एस्पेक्ट कि वहां पीने के पानी का कोई फ्रेश सोर्स, जैसे हमारे पास हिमालय है, वहां से बर्फ पिघलती है और हमारे पास नदियों के थ्रू नहरों में पानी आता है, नहरों से वाटर वर्क्स में और वाटर वर्क्स से हमारे घरों में. बहुत सारा एरिया ऐसा भी जहां ये पानी भी नहीं आता. उस नेशन की आप कयामत देखिए कि वहां ऐसा कोई फ्रेश